الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. اللہ تبارک و تعالی قرآن مجید میں سورہ آل عمران میں فرماتا ہے کل نفس ذائقۃ الموت, ہر نفس نے, ہر ذی روح نے موت کا مزہ چکھنا ہے. وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ, اور پھر قیامت کے دن ان کے اعمال کا بدلہ دیا جائے گا. جس نے جیسے عمل کیے ہوں گے ہر کسی کو اس کا اجر و ثواب, جزا اور سزا جو ہے قیامت کے دن ملے گی. فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ. اللہ آگے فرماتا ہے کہ جسے آگ سے بچا لیا گیا اور جسے جنت میں داخل کر دیا گیا, فَقَدْ فَازَ, پس وہ کامیاب ہو گیا. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ, اور یہ دنیا اور یہ دنیا کا ساز و سامان یہ تو ایک دھوکے کا سامان ہے. بڑی ہی واضح نصیحت اللہ نے قرآن میں بیان کر دی. اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے زیادہ بہتر کون جاننے والا ہے, کتنی واضح نصیحت اللہ نے کر دی ان لوگوں کے لیے جو کامیابی اور کامرانی سمجھتے ہیں دنیا کے مال و دولت میں, جو کامیابی سمجھتے ہیں اعلیٰ عہدوں کو حاصل کرنے میں, جو کامیابی سمجھتے ہیں مال و دولت کی کثرت میں. جن کے نزدیک انسان کامیاب وہ ہوتا ہے جس کے پاس مال و متاع ہو, شہرت ہو, عہدہ ہو, دنیا کی جاہ و حشمت ہو, سلطنتوں کا مالک ہو, بادشاہت رکھتا ہو, لیکن اللہ نے ایسوں کو کامیاب نہیں قرار دیا. اللہ قرآن میں فرماتا ہے کہ کامیاب وہ ہے فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ, کہ جسے جہنم کی آگ سے بچا لیا گیا, جسے جنت میں داخل کر دیا گیا, اصل کامیاب تو وہ ہے. اب اپنے دنیا کے معاملات کے ساتھ, اپنے روزمرہ کے معاملات کے ساتھ اس آیت کا موازنہ کیجئے. کیا ہمیں اس آیت کا یہی مفہوم سمجھ آتا ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو مفہوم بیان کیا ہے؟ کیا ہماری زندگیاں اسی نہج پر بسر ہو رہی ہیں؟ کیا ہم نے اس موت کو برحق سمجھا ہے؟ کیا ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے اس دنیا کو چھوڑ کر اپنے اصلی گھر کی طرف جانا ہے, اور وہ کون سا گھر ہے جو ہمارا ازلی اور ابدی گھر تھا جہاں سے ہمیں شیطان مردود نے نکلوا دیا؟ اس نے ہمارے آبا و اجداد کے ساتھ وفا نہیں کی اور وہ ہمارے ساتھ بھی وفا نہیں کرے گا. جب اس نے ہمارے آبا و اجداد کو ان جنتوں سے نکلوا دیا, اب وہ یہ کیسے برداشت کر سکتا ہے کہ اسی اولاد آدم کو دوبارہ ان جنتوں کا وارث بننے دے؟ وہ تو کبھی یہ نہیں چاہے گا. لیکن یہ حضرت انسان, یہ اولاد آدم جو ہے, اس فلسفے کو بھلا بیٹھی, دنیا میں آنے کے مقصد کو فراموش کر بیٹھے, اور وہ نہیں جانتے ہم اس دنیا میں کیوں بھیجے گئے, اور یہ شیطان ہمارا دشمن ہے. اللہ کی کتاب
चीख चीख कर कहती है, इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन, ये शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है, लेकिन हम उस दुश्मन को दुश्मन समझने के लिए तैयार नहीं हैं। हम इस दुनिया की ज़िंदगी को और पुरलुत्फ़ बनाने के लिए, इसमें ज़्यादा से ज़्यादा ऐशो आराम करने के लिए, इसमें ज़्यादा से ज़्यादा आसाइशें हासिल करने के लिए अपनी ज़िंदगी को बसर कर रहे हैं। हमारी सारी कोशिश, हमारी सारी सही जो है वो दुनिया को पुरलुत्फ़ बनाने के लिए, दुनिया के अंदर मज़ीद ऐशो आराम हासिल करने के लिए है, जबकि इस दुनिया की ज़िंदगी को अल्लाह की किताब क्या कहती है, कुल्लु मन अलैहा फान वयबका वजहु रब्बिका ज़ुल जलाल वल इकराम, के हर चीज़ फना होने वाली है, हमेशगी अगर किसी चीज़ को है, कोई चीज़ हमेशा रहने वाली है, वयबका वजहु रब्बिका ज़ुल जलाल वल इकराम, उस रब्बुल आलमीन के अलावा हर चीज़ फ़ानी है, अगर कोई चीज़ बाकी रहेगी तो सिर्फ़ अल्लाह रब्बुल आलमीन बाकी रहेगा। और अल्लाह क़यामत के दिन ये बात पूछेगा कि जब कोई जी रूह ज़िंदा नहीं रह जाएगा, अल्लाह पूछेगा, अइनल जब्बारून अइनल मुतकब्बिरून लिमनिल मुल्कुल यौम, कहाँ है वो मुतकब्बर, कहाँ है वो जाबर जो अपने आप को बादशाह कहा करते थे, जो अपने आप को सल्तनतों का मालिक समझा करते थे, आज कहाँ हैं, अइनल जब्बारून अइनल मुतकब्बरून, वो गुरूर करने वाले कहाँ हैं। लिमनिल मुल्कुल यौम, आज किसकी बादशाहत है, लेकिन कोई जवाब नहीं आएगा। और भाइयों, जवाब आ भी कैसे सकता है, जिस रब ने पैदा किया, जिस रब ने खिलाया और पिलाया, जिस रब ने रिस्क दिया, जिस रब ने औलाद दी, जिस रब ने माल और दौलत दिया, जब वही रब इस रूह को निकाल देगा, ये रूह अपने जिस्म से निकल जाएगी, इंसान सिवाय लाश और मुर्दा होने के अलावा ज़िंदा नहीं होगा, बल्कि इंसान को ये शऊर भी नहीं होगा कि वो कब उठाया जाएगा। अमवातुन गैरु अहया वमा यशऊरून अय्याना युबअसून, के मुर्दा हैं ज़िंदा नहीं हैं, इन्हें तो ये भी शऊर नहीं कि उठाए कब जाएंगे, तो उस वक़्त कोई जवाब न दे पाएगा। और फिर अल्लाह तबारक व तआला खुद ही जवाब देगा, लिल्लाहिल वाहिदिल कहार, आज एक अकेले बादशाह की बादशाहत है, आज एक अकेले रब्बुल आलमीन की बादशाहत है, और वही रब्बुल आलमीन जो अजल से था और जो अबद तक रहेगा, उसके लिए मौत नहीं है, उसके लिए नींद नहीं है, उसके लिए ऊंग भी नहीं है, उसी की बादशाहत है। भाइयों, ये मौत का फ़लसफ़ा, ये मौत का अकीदा, ये क़यामत के दिन अल्लाह के सामने पेश होने का जो अकीदा है, हशर के मैदान में अपनी गुजारी हुई ज़िंदगी का हिसाब देने का जो फ़लसफ़ा है, ये एक इंसान को सही मानों में इंसान बनाता है, ये इंसान को जीना सिखाता है, और ये इंसान को फर्माबरदार बनाता है, और इस बात का इंसान को दर्स देता है कि आज जो वो बोएगा कल उसे काटना पड़ेगा। और ये बात अल्लाह कुरान में फरमाता है, सुम्मा इन्नकुम बादा ज़ालिका लमय्यितून सुम्मा इन्नकुम यौमल क़ियामति तुबअसून, अल्लाह कहता है इसके बाद तुम मर जाओगे, मुर्दा हो जाओगे, और फिर अल्लाह कहता है क़यामत के दिन तुम्हें उठाया जाएगा, तुम्हें पैदा किया जाएगा। और ये भी फरमा दिया, वजाअत सकरतुल मौत बिलहक, कि ये मौत की सख्तियाँ, ये मौत की घाटियाँ, ये हक हैं, इससे किसी को मफर नहीं, इससे कोई बच नहीं सकता, इससे कोई अपने आप को जो है बचा नहीं सकता। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइकतुल मौत, हर मौत, हर नफ्स ने मौत का मज़ा चखना है। अब जब ये मौत इतनी बरहक है कि जिसके बारे में न कोई ज़ीरूह जानता है उसे मौत कब आनी है,
किस शहर में आनी है, किस मुकाम पर आनी है, कब आनी है, जवानी में आनी है या बुढ़ापे में आनी है, 100 साल के बाद आनी है या 1 सेकंड के बाद आनी है। इस मौत के बारे में जब हम इतने बेखबर हैं, फिर हमारी इस मौत के लिए क्या तैयारी है? ये सोचने की बात है। मैं अपने गिरेबान में झांकूं, आप भाई अपने गिरेबानों में देखें, इस मौत के लिए हमारी क्या तैयारी है? अगर अभी हमें मौत आ जाए, अगर हमारे ऊपर अभी मौत की सख्तियां आ जाएं, अगर अभी मौत का फरिश्ता हमारे सामने आ जाए, हमारी अल्लाह के साथ मुलाकात की क्या तैयारी है? क्या वो फरिश्ता हमें खुशखबरी सुनाने वाला होगा? क्या वो आकर हमें ये सर्टिफिकेट देने वाला होगा कि ए मोमिन खुश हो जा, आज तेरा रब तुझसे बड़ा राजी है? या फिर वो ये बुरी खबर सुनाने वाला होगा कि ए खबीस रूह बाहर निकल, आज तेरा रब तुझसे बड़ा नाराज है? भाइयों, सोचने का मुकाम है। क्या हम अल्लाह से मुलाकात करने की तैयारी कर चुके हैं? क्या हमने अपने अकीदे सही कर लिए? क्या हमारा अकीदे तौहीद इतना खालिस और इतना सही है कि हमें अपने अकीदे के ऊपर पूरा भरोसा है कि हम इस अकीदे को रखते हुए अल्लाह की जन्नतों के वारिस बन जाएंगे? या हमारे अकीदों के अंदर बिगाड़ है? या हमारे अकीदों के अंदर शिर्क की बीमारी तो नहीं? क्या हमने बिदात को सीने से तो नहीं लगाया हुआ? क्या दीन का इल्म इतना भी हासिल न कर सके दुनिया की 40-50 साल ज़िंदगी के लिए अपनी सारी ज़िंदगी दुनिया का हुनर और तालीम हासिल करने में बर्बाद कर दिया, लेकिन जो आखिरत की ज़िंदगी है, जो जन्नत का वारिस बनाने वाली या जहन्नम हमारा ठिकाना बनाने वाली आखिरत है, उसके लिए हमने कितनी तैयारी की? हमने कितना दीन का इल्म हासिल किया? 40-50 साल ज़िंदगी के लिए हमने 25-30 साल दुनियावी ज़िंदगी दुनियावी तालीम हासिल करने के लिए ज़ाया कर दिए, लेकिन वो आखरत की ज़िंदगी, वो क़यामत के बाद हमेशा हमेशा की ज़िंदगी कि जिसके बाद मौत नहीं है, जिसके बाद न किसी को मौत आएगी, न किसी को उसके ठिकाने से निकलना नसीब होगा। जन्नत में चला गया तो जन्नतों की नेमतों का वारिस है, और अगर नाउज़ु बिल्लाह माज़ अल्लाह अल्लाह की जहन्नमों का जहन्नम का वारिस बन गया, तो फिर उसके लिए बदबख्ती है और उसके लिए जहन्नम ठिकाना है। भाइयों, हमारी क्या तैयारी है? हमने कितना वक्त अपनी आखिरत संवारने के लिए सर्फ किया है? हमने कितना दीन का इल्म हासिल किया है? हमने कितना इस दीन को सीखने और सिखाने के लिए अपना किरदार अदा किया है? ये आज सोचने की बात है। अभी हम जिंदा हैं, अभी सांस की आमदो रफ्त जारी है, अभी मौत का फरिश्ता नहीं आया, और जब तक मौत का फरिश्ता न आए, मौत के फरिश्ते के आने से पहले पहले, सूरज के मग़रिब से तुलू होने से पहले पहले अल्लाह बंदे की तौबा को कबूल करता है। हम अभी भी वक्त है, अल्लाह से अपने गुनाहों की तौबा कर सकते हैं। अपने गुनाहों पर नादिम होकर अल्लाह से रो रो कर अपने गुनाहों की माफ़ी मांग सकते हैं और अपनी आखरत को बनाने के लिए फ़िक्र कर सकते हैं। सही मुस्लिम की रिवायत है, हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करने वाले हैं, फरमाते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इल्म का उठा लिया जाना और जहालत का ज़ाहिर होना, शराब का पिया जाना और जना का अलल ऐलान होना क़यामत की इलामात में से है। सही मुस्लिम की ये रिवायत है, मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस है। ये यहाँ पर जिन बातों का ज़िक्र हुआ है, उसमें जहालत का आम हो जाना, इल्म का उठ जाना, शराब का पिया जाना और बदकारी और जना का अलल ऐलान होना क़यामत की निशानियाँ बताया गया। इन सारी चीज़ों से आज किसी भाई को इनकार है? क्या आज सरेआम शराब नहीं पी जा रही?
क्या बेहयाई, बदकारी और जनाकारी आम नहीं हो चुकी? क्या जहला जो हैं अपनी जहालत का सबूत देते हुए ऐसे जहला और उलमाए सू की कसरत नहीं है जो लोगों को गुमराह कर रहे हैं, खुद भी जाहिल हैं और दीन इस्लाम की तशरी, कुरान की तशरी और अहादीस का मफहूम वो पेश करते हैं जिससे उनकी जेबें भरती हैं, जिससे उनके बातिल अकायद को तकवीयत मिलती है। किताबुल्लाह और सुन्नत रसूलुल्लाह का सही मौकफ जो है वो पेश नहीं करते। उलमा उठते जा रहे, उलमाए हक्का जो हैं वो आपको आटे में नमक के बराबर नज़र आएंगे और वो अल्लाह ताला की मशीयत और मर्ज़ी के मुताबिक वो फौत होते जा रहे और पीछे जो हला रह गए जो ख़ुद भी गुमराह हैं और लोगों को भी गुमराह कर रहे हैं। और ये बात याद रखें, सही मुस्लिम की एक और रिवायत में जिसे हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु रिवायत करने वाले हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने किसी को हिदायत की दावत दी तो उसके लिए उसकी पैरवी करने वाले के बराबर सवाब होगा और उसके सवाब में से कुछ भी कमी नहीं की जाएगी, और जिसने गुमराही की तरफ दावत दी तो उसके लिए उसकी पैरवी करने वाले के बराबर गुनाह होगा और उनके गुनाहों में से कुछ भी कमी ना की जाएगी। आज जो लोग शिर्क और बिदात की तरफ दीन को, शिर्क और बिदात की तरफ जो दावत देने वाले हैं, उन्हें ये बात सोच लेनी चाहिए कि जितने लाखों के मजमे और हज़ारों के मजमे जो उनकी इस शिरकिया और बिदात वाली दावत पर लब्बैक कहते हैं, इन सब का गुनाह इस शिर्क और बिदत पर लगाने वाले को होगा और उनके गुनाहों में भी कोई कमी नहीं की जाएगी। और आज के इस पुरफितन दौर में जो अल्लाह की तौहीद की तरफ बुलाने वाला होगा, जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की तरफ दावत देने वाला होगा, और जितने भी लोग उसकी बात पर, उसकी दावत पर लब्बैक कहेंगे, तो उसके पीछे चलने वालों को, उसकी दावत पर लब्बैक कहने वालों को जितना सवाब होगा, इतना सवाब इस तरफ बुलाने वाले को होगा। और अल्लाह फरमाता है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उनके सवाब में से कुछ कम भी नहीं किया जाएगा। लिहाजा भाइयों, आज हमें इस चीज़ का अहद कर लेना चाहिए कि जितनी ज़िंदगी हम ज़ाया कर चुके हैं, जितनी ज़िंदगी हमारी लव कामों में ज़ाया हो चुकी, उससे हमें सबक सीखते हुए मज़ीद अपनी ज़िंदगी को ज़ाया नहीं करना चाहिए, बल्कि हमें इस दीन का इल्म हासिल करते हुए इसे फैलाने की फ़िक्र करनी चाहिए और हमें लोगों के अंदर अकीदे तौहीद को फैलाना चाहिए। हमें लोगों को बिदात से हटाकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन की तरफ बुलाना चाहिए, इसलिए कि आज बहुत कम लोग हैं कि जो सही दीन से वाकिफ़ हैं, वरना अक्सरियत जो है उन्हें फ़राइज़ के बारे में भी फहम हासिल नहीं। कई तो ऐसे हैं जो कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह भी सही तरीके से नहीं पढ़ सकते, और अक्सरियत को आपने इन मज़ारात पे और इन कब्रिस्तानों में शिरकिया अफ़ाल करते हुए देखा है। ये वो लोग हैं जिनके पास दीन का कुछ भी इल्म नहीं, इन्हें जहाँ पर गुमराह मजावरों ने लगा दिया वहाँ पर ये सादालू लोग लग गए। इनके पास दीन का इल्म नहीं है, ये शिर्क करते हैं अपनी जहालत की वजह से, और इनकी जहालत को दूर करना ये हमारी जिम्मेदारी है। इन्हें सही तौहीद की तरफ लेकर आना, इन्हें ये फहम देना कि ये काम जो तुम कर रहे हो ये शिर्क अकबर है और ये जहन्नम में जाने का बाइस बन जाएगा। अगर इसी शिर्क के ऊपर मर गए, क़यामत में अल्लाह ताला जन्नत में दाखिल नहीं करेगा। शिर्क करने वाले के ऊपर अल्लाह ने जन्नत को हराम कर दिया है, उसका ठिकाना हमेशा हमेशा के लिए जहन्नम होगा। और भाइयों, जब ये दावत हम लोगों तक पहुंचाएंगे, सिर्फ वो लोग आपकी दावत पर लब्बैक नहीं कहेंगे जिनके पेट का मसला है, जिनका ये कारोबार है, जिनके दिलों पर अल्लाह ने मोहर लगा दी, वो लोग आपकी दावत पर लब्बैक नहीं कहेंगे। लेकिन ये बात जहनों में रख लें कि वो लोग जो कि आम आवाम हैं, जो
بے علم ہیں جن کے پاس دین کا علم نہیں، جب ان کے سامنے آپ کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کی بات رکھیں گے انشاءاللہ وہ آپ کی بات کو سنیں گے اور اس کے اوپر لبیک کہیں گے، اور وہ ضرور اپنی ان باطل عقائد کو چھوڑ دیں گے اور عقیدہ توحید کو سینے سے لگائیں گے۔ لہذا بھائیو، یہ زندگی ہم سب کے لیے پہلا اور آخری چانس ہے، اس سے فائدہ اٹھا لیجئے، اس موقع کو غنیمت جانیے، اس کے بعد دوسرا چانس نہیں ملنا۔ اگر موت آ گئی تو پھر اس کے بعد عمل کا دروازہ بند ہو جائے گا، اس کے بعد دوسرا چانس کسی کو نہیں ملنا۔ لہٰذا آج ہم اپنی آخرت کی فکر کر لیں، اپنی قبر کی تیاری کر لیں اور اپنے موت کے لیے تیار ہو جائیں۔ کوئی پتہ نہیں کس وقت موت کا فرشتہ آ جائے اور ہماری تیاری ہو جائے، اس لیے ہر وقت ہمیں اپنی موت کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ قرآن کی اس آیت کے مصداق، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون، کہ اے ایمان والو، اللہ سے ایسے ڈرو کہ جیسا ڈرنے کا حق ہے، اور تمہیں موت ہرگز نہ آئے مگر اس حالت میں کہ تم مسلمان ہو۔ اب اس آیت سے کیا مراد ہے؟ ہمیں تو معلوم نہیں کہ موت کب آنی ہے، تو پھر ہمیں موت نہ آئے مگر اس حالت میں کہ ہم مسلمان ہوں۔ اس کا مفہوم یہ ہے کہ ہم دن کے 24 گھنٹوں میں اللہ کی فرما برداری اختیار کیے ہوئے ہوں، ہمیں جب بھی موت آئے ہم ایسی حالت میں ہوں کہ ہم صحیح مسلمان، مومن اور مواحد ہوں، تاکہ جب موت آئے ایسا نہ ہو اللہ کی بغاوت کے کاموں میں مصروف ہوں، اللہ کی بغاوت کے کام کر رہے ہوں، بے حیائی اور فحاشی میں جو ہے ہم مصروف ہوں، شرک اور بدعات میں اپنے آپ کو ملوث کیا ہوا ہو، اللہ کی نافرمانیوں میں ڈوبے رہیں، ایسا نہ ہو بلکہ ایسی حالت میں موت آئے، یا ہم دین کی دعوت دے رہے ہوں، یا ہم دین سیکھ رہے ہوں، یا ہم دین سکھا رہے ہوں، یا اللہ کی فرما برداری میں اللہ کے سامنے سر بسجود ہوں، اور ہر وقت ہمارا ہر عمل جو ہے اللہ کو راضی کرنے والا ہو، ایسا نہ ہو کہ ہم کسی ایسے بڑے جرم میں ملوث ہوں، کسی ایسے گناہ میں ملوث ہوں اور ادھر سے موت کا فرشتہ آ جائے اور اسی گناہ کی زندگی میں، اسی گناہ کی حالت میں ہمیں موت آ جائے۔ اللہ سے دعا کریں، کہنے والا سب سے زیادہ محتاج ہے، سننے والے بھی محتاج ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں زندہ رکھے، ایمان پر زندہ رکھے، اور جب موت آئے اللہ ہمیں مرتے وقت کلمہ نصیب فرمائے، ہمیں ہر حالت میں اللہ تعالیٰ اپنا فرما بردار اور صحیح مسلمان، مواحد مسلمان بنائے۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم۔ سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين۔